أن أعرض ونأى بجانبي، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته، فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. السلام عليكم. حضرت مجلس، جیسا کہ آپ شراب کو اس بات کا بخوب علم ہے کہ کیا واسط اور وسطی کے اندر آج یہ معاملہ اجتماع منعقد کیا گیا، اور اس پروگرام میں دو مقررین کو مدعو کیا گیا ہے، یعنی دو الگ الگ موضوعات پر آپ کے سامنے گفتگو ہوگی. تو سب سے پہلا موضوع جو ہے وہ آج کا وہ کلنا، اور آپ سارا جانتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ کے اندر اللہ رب العالمین نے دو حقوق کا نفاذ کیا ہے، ایک اللہ کا حق ہے اور دوسرا حقوق العباد جسے بندوں کا حق کہا جاتا ہے. ہر مسلمان کے لیے ضروری اور واجب ہے کہ ان دونوں حقوق کو سمجھے اور اس کی ادائیگی کی کوشش کرے، اس لیے کہ یہ دونوں ہی انسان کی کامیابی اور یوں کرنے کے لیے جنت کے حصول کے لیے لازم ہے. بغیر دونوں کی ادائیگی کے انسان کامیاب ہوگا ہونا نہیں ہو سکتا ہے. اگر کہیں بھی دونوں حقوق میں کوتاہی پائی گئی تو ضرور اس سے بازپرس ہوگی، اس کی گرفت ہوگی، پکڑ ہوگی. تو ضروری ہے کہ ہم اس کو سمجھیں، سر انداز ہیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تو پہلا موضوع آپ کے سامنے ہے حقوق اللہ، اس کی وضاحت کے لیے حضرت شیخ عبد الرحمٰن صدیقی حفظہ اللہ کو مدعو کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور اس موضوع کی سامعین کے سامنے وضاحت فرمائیں. بڑے تفضل ہو شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما करे गैर घर बुत की पूजा तो काफिर करे गैर घर बुत की पूजा तो काफिर जो ठहराए बेटा खुदा का तो काफिर गिरे आप पर बहर सजदा तो काफिर गिरे आप पर बहर सजदा तो काफिर कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर नबी को जो चाहे खुदा कर दिखाए नबी को जो चाहे खुदा कर दिखाए इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाए मगर मोमिनों पर कुशादा हरा है परस्तिश करें शौक से जिसकी चाहे मुअज्जज व मोहतरम इस्लामी भाइयों बुजुर्गों जवानों प्यारे बच्चों दीनी इज्तिमात जिसमें हम और आप फ़िलहाल शामिल हैं मौजूद हैं ऐसी मजलिसों में अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल होता है और हम और आप बड़े ही
खुश नसीब हैं कि अल्लाह ताला ने हम सबको यहाँ पर मिलजुल करके बैठ करके किताब व सुन्नत की बातें सुनने सुनाने का एक सुनहरा मौका अता किया है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि परवरदिगार हमें किताब व सुन्नत की बातों पर पूरी तरह से अमल की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की इसी हाज़िरी को कबूल फरमा कर जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन। उन्वान आप तक पहुंच चुका है और हम अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें सही कहने और हम सबको सही बातों पर अमल करने की पूरी तौफीक अता फरमाए। आमीन। उन्वान है अल्लाह ताला के हुकूक। हुकूक का मसला बड़ा अहम है। हक तो हक है, इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ताला ने जहां अपने हक का तज़किरा किया है बहुत से मकामात पर आपको ये मिलेंगे, उसके फौरन बाद अल्लाह ताला ने हुकूकुल इबाद का तज़किरा किया। अब हुकूकुल इबाद में अलग अलग हक हैं, माँ बाप का हक और रिश्तेदारियों का हक, यानी एक पूरी तफसील अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान की। तो बहरकैफ हुकूक की अदायगी हमारे लिए ज़रूरी है और हम आज जिस हक की बात करने जा रहे हैं वो है अल्लाह ताला के हुकूक, जो हम सब का मुरब्बियो पालनहार है, हम सब का राजिक है। तो उसके हुकूक बहुत अहमियत रखते हैं और मैं शुरुआत जहां से करना चाहता हूं वो आप समझ लें कि हम और आप जो कलिमा पढ़ते हैं ना, कलिमा कलिमा जिसे अव्वल कलिमा तैयब मक्तम में पढ़ा होगा, मौली साहब छड़ी लेकर के पहले पढ़ाए थे, अब तो मौली साहब लोगों का ज़माना चला गया, अब तो दूसरा दौर आया है, वो तो आप जानते ही हैं। बहरकैफ जब चड्डी और बनियान में मक्तम में ढकेल के माँ बाप लेकर के घसीट के गए थे तो मौली साहब जो है कभी कभी जहर की नमाज भी पढ़ाया करते थे, क्योंकि दिन भर की पढ़ाई होती थी तो मक्तम में गांव में वो जहर का टाइम होता था तो जहर की नमाज पढ़ाते थे, फिर असर का टाइम होता था असर की नमाज पढ़ा के छुट्टी देते थे। यानी सारे तरीक़ेकार उसी अय्याम में हमको सिखा दिया गया था और माशाल्लाह वही रूटीन जिंदगी के लिए बड़ा फ़ायदेमंद साबित हुआ और आज यही हमारी ज़िंदगी से गायब है। इस बुनियाद पर हम इब्तिदा से ही और इंतहा तक हमारा मामला ना नमाज का तरीक़ा ना जो है अख़लाक व इबादात का तरीक़ा, ये सारे तरीक़ेकार हमारी ज़िंदगी से गायब है। तो बहरकैफ जो है कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, इस ला इलाहा इल्लल्लाह में जो है दो पार्ट हैं, दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा है इनकार का, नफी का, और दूसरा हिस्सा है अल्लाह ताला की वहदानियत के इकरार का और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का। तो ला इलाहा इल्लल्लाह ला के जरिए तमाम के तमाम माबूदाने बातिला की, जिनको हम और आप या हम जैसे लोग इस दुनिया में इस कायनात में माबूद तस्लीम करते हैं,
पत्थरों की शक्ल में, मूर्तियों की शक्ल में, मज़ारात की शक्ल में और इसी तरह से जो भी चीज़ें राइज हैं उन शक्लों में हम क्या है उन्हें सब कुछ हाजत रवा, मुश्किल कुशा, परेशानियों से नजात देने वाला तस्लीम करते हैं। ये हाल है दुनिया में लोगों का जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ करते हैं। गैरों की बात अलग है, मुसलमानों की बात पर अगर गौर करेंगे तो मुसलमान कलमा गो होने के बाद भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क करता। तो ला इलाहा में जो इनकार किया गया है जितने भी हैं, जितने कंकर उतने संकर सबका इनकार, जितने मजार उतने परवरदिगार सबका इनकार, सिर्फ एक अल्लाह की ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नहीं है कोई माबूद हकीकी सिवाय किसके अल्लाह तबारक व तआला के। यानी पता ये चला कि तौहीद खालिस हमारी जिंदगी में होना ये जरूरी है और ये कलमे तैयबा हमें बतला रहा है और यही इसका तकाजा है। तो अल्लाह ताला का सबसे पहला हक जो मैं आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का है, तौहीद का है। बतलाया गया अत्तौहीदु सलासतु अशिया मारिफतुल्लाह बिर्रबूबियति वल इकरार बिल वहदानियति व नफ्यु अल अंदादी मिन्हु जुमलतन के जो है ये तीन बातें इसके अंदर बतलाई गई हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफतुल्लाह बिर्रुबूबिया अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत की मारिफत का होना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का इकरार करना और तमाम के तमाम माबूदान बातिला का इनकार यानी उसके साथ किसी को शरीक ना करना ये तौहीद है। ये तौहीद है, अल्लाह ताला की वहदानियत है यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रबूबियत की मारफत, अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत का इकरार, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ना ठहराना, ये सारी चीजें तौहीद हैं। यही तौहीद खालिस हैं और तौहीद जब जिंदगी के अंदर आ जाए तो फिर हमारी दुनिया अल्लाह तबारक व ताला बना देगा, संवार देगा, हमारी दुनिया और आखिरत दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है कामयाब कर देगा। इसीलिए तो मदनी ताजदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 23 साल नबवी जिंदगी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल मक्का के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत के बारे में बतलाया। अल्लाह है क्या, जब हम अल्लाह को पहचानेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारफत जब हमें हासिल हो जाएगी तो याद कर लें यकीनन यही सच्चे मुसलमान की और यही एक बंदे की बंदगी का सबसे बड़ा तरीक़ेकार है। अगर इंसान इसके अलावा अपनी ज़िंदगी जीता है तो फिर ये गलत है, ये अल्लाह के हुकूक़ की अदायगी नहीं करता है बल्कि अपने रब के हुकूक के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ करता है। तो रब के हुकूक का तकाजा ये है कि उसके साथ किसी को साझी व शरीक ना ठहराया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है परवरदिगार आलम के तौहीद के साथ खिलवाड़ ना किया जाए। अब तौहीद की तीन किस्में वो मैं आपके सामने रखता हूं जिसे आपने बारहा सुना होगा, तौहीद तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफात। तौहीद रुबूबियत उसे कहा जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला को उसके तमाम अफाल और तमाम मामलात में एकता व तनहा तस्लीम किया जाए, माना जाए, अल्लाह ही को अपना राजिक, अल्लाह ही को अपना खालिक, अल्लाह ही को अपना दाता तस्लीम किया जाए, यानी इसको तौहीद रुबूबियत कहते हैं। तौहीद रुबूबियत का मतलब क्या समझे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही को
तमाम अफाल में एकता व तन्हा मामलात में जानना, उसी वही हमारा राजिक है, वही हमारा खालिक है, वही जिंदगी और मौत देने वाला है, वही तमाम के तमाम हमारी जिंदगी में रोजी रिस्क रसा सारी चीजें अल्लाह तबारक व ताला ही देने वाला है, उसके अलावा कोई और नहीं है। ये तौहीद रुबूबियत है, तौहीद रुबूबियत। और याद कर लें कि तौहीद रुबूबियत के कायल उमूमन तमाम के तमाम लोग, इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह शोबुल ईमान में एक वाकया जिक्र करते हैं, फिरौन, फिरौन जो कहता था, क्या कहता था कि मैं जो है रब हूँ, अना रब्बुकुमुल आला का दावा फिरौन करता था कि मैं रब हूँ, यानी अपने आप को रब कहता था। चुनांचे अब आप गौर करें उसके इस वाकये पर तो पता ये चलेगा कि एक मर्तबा मिस्र के अंदर सूखा पड़ा, तहत साली पड़ी, तो लोग गए कहा कि ए ए हमारे रब, ए हमारे आका, आप अपने आप को रब कहते हैं, आ तो आप रब हैं, तो आप ये सूखा पड़ा है तो आप जरा रब हैं तो बारिश करवा दें, आप बारिश करवाए। चुनांचे जो है वो ऐसे ही शाम के वक्त लोग जाते तो जो है टाल मटोल करता और कहता कि जाइए आज नहीं कल आइए, फिर मैं बारिश करवाता हूँ, फिर बारिश करवाता हूँ। फिर इसी तरह से लोग गए, फिर कहा कि देखिए कि आज नहीं मैं कल बारिश करवाता हूँ। और जानते हैं कि आदमी अपनी हकीकत को बहुत अच्छे से जानता है, मैं क्या हूँ मुझे अपने बारे में पता है, यानी मैं कुछ भी फेंकूं तो फेंकने से काम नहीं चलेगा, यानी उसकी हकीकत आज नहीं कल वो खुल जाएगी, और आदमी उस बात को बराबर समझता है। चुनांचे फिरौन अपनी हकीकत को समझ रहा था कि मैं अना रब्बुकुमुल आला तो कहता हूँ, मैं बनावटी रब तो बना बैठा हूँ, लेकिन मामला ये है कि मैं ये इख्तियारात नहीं रखता कि कहत पड़ गया है, बारिश नहीं हो रही है तो मैं बारिश करवा दूं। चुनांचे मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि फिरौन जो है बयान किया गया कि वो दरियाए नील जिसे बहरे कुलजुम भी कहा जाता है कि वहां जाता और वो दुआ कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तू ही रब है, तू ही रब है अल्लाह, तू ही रब है परवरदिगार, अरे तू बारिश कर दे परवरदिगारा, अगर तूने बारिश नहीं किया तो मेरी हकीकत खुल जाएगी जो मैं रब होने का दावा करता हूं। यानी पता ये चल रहा है फिरौन के इस बयान से, फिरौन के इस वाक्य से कि फिरौन भी अल्लाह ताला को अपना रब मानता था, अपना रब मानता था, गरचे वो रब्बुकुमुल आला का दावा करता था, यानी अल्लाह की रुबूबियत का कायल वो भी था। इसी तरह से दुश्मन इस्लाम अबू जहल भी था, अबू जहल भी अल्लाह ताला की रुबूबियत का कायल था, अल्लाह की रुबूबियत का कायल था। बताओ यानी अल्लाह की रुबूबियत के कायल जो है इन वाकयात से और तारीख और इस्लाम के वाकयात से पढ़ने से पता ये चलता है कि लोग भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत के कायल थे। और इतना ही नहीं, इस जमाने में भी जिस दौर में हम जी रहे हैं, इस दौर में भी लोग अल्लाह ताला की रुबूबियत के कायल हैं। आप याद करें और इस मंजर को देखें कि जब किसी गैर से या कोई भी आदमी हो आप बात करेंगे तो वो कोई भी मामलात होता है, गरचे वो पत्थरों का पूजने वाला हो, गरचे वो दरख्तों का पूजने वाला हो, गरचे वो कब्रों पर माथा टेकने वाला हो, गरचे वो बुतों के सामने नजरों नियाज करने वाला हो, लेकिन फिर भी वो जब कोई मामला आता है तो ऊपर वाला जो करता है वो बेहतर करता है, यानी हमारे ऊपर ऊपर वाले की कृपा है, उसी कृपा से हमारा ये सारा धन दौलत है, ये सारी जिंदगी है। यानी इन तमाम बात से फितरत की आवाज से पता ये चलता है कि आज का गैर मुस्लिम भी आज का समाज और माशरा भी अल्लाह ताला की रुबूबियत के कायल है कि अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह तबारक व ताला ही जिंदगी और मौत देने वाला है। तो जो है ये सारी चीजों से पता ये चल रहा है। और कुरान करीम ने उसी रबूबियत को समझाने की कोशिश की है। अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाया कि कुल मन यरज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज
अम्मन यम्लिकु السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ के वमन يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي। अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि जरा कहो इनसे कि तुम्हें आसमानों और जमीन से रोजी देने वाला कौन है, तो ये जरूर कहेंगे अल्लाह ही है। और यकीनन अल्लाह ताला ही रोजी देने वाला है, उसके अलावा कोई और नहीं है, अल्लाह ही वो है। ويخرج الحي من الميت जो मुर्दे से जिंदे को, जिंदे से मुर्दे को निकालता है, यानी जिंदगी और मौत देने वाला, मौत से जिंदगी देने वाला, जिंदगी से मौत बख्शने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसके अलावा कोई और नहीं है। तो ये है हमको इस बात का यकीन और एतमाद, और हमारा भरोसा इसी पर कायम और दायम होना चाहिए कि अल्लाह ही हमारा राजिक है, अल्लाह ही हमारा खालिक है, अल्लाह ही हमें सब कुछ अता करने वाला, उसके अलावा कोई और नहीं है। इसी को तौहीद रुबूबियत कहा जाता है, और ये अल्लाह का हक है कि हम और आप इसको तस्लीम करें, इस हुकूक की अदायगी करें। अल्लाहु अकबर। इतना ही नहीं बल्कि कुरान करीम ने बयान फरमाया, मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क वमा उरीदु अन युतअमून इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक ज़ुल कुव्वतिल मतीन। अल्लाह तबारक व तआला वो है कि जो बंदों को रोजी देने वाला है, खाना खिलाने वाला है, और अल्लाह खाना उनसे नहीं मांगता है। अल्लाह तबारक व तआला तो है, इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक ज़ुल कुव्वतिल मतीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत ज्यादा रोजी देने वाला, रिस्क रेसा है परवरदिगार, और परवरदिगार आलम ही रोजी अता करने वाला है। तो ये है तौहीद रुबूबियत। इतनी बात हमको अपने जहन में बैठा लेनी चाहिए। बात समझ में आई, ये बातें समझ में आई ना? हाँ, तो ये है अल्लाह का हक, तौहीद रुबूबियत, यानी अल्लाह ताला को एकता जानना, तन्हा जानना, तमाम उमूर मामलात में वही पैदा करने वाला, वही रोजी देने वाला, वही जिंदगी और मौत देने वाला, ये है अल्लाह तबारक व ताला की तौहीद रुबूबियत। इसमें भी किसी किस्म की छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। अगर हमने छेड़छाड़ किया तो याद कर ले, मामला गलत है, मामला गलत है। जानते हो, जानते हो, आज ये है कि अल्लाह तबारक व ताला कलमा पढ़ने के बाद, मुसलमान कहलाने के बाद, अपने आप को अगर देखा जाए कि कुफारे मक्का का अकीदा देखिए, कुफारे मक्का का अकीदा भी आज के कलमा को मुसलमानों से बेहतर नजर आ रहा। अल्लाहु अकबर। क्योंकि वो अल्लाह को अपना रब मानते थे, इलाह नहीं मानते थे, लेकिन रब तो जरूर मानते थे। लेकिन आज का मुसलमान अल्लाह तबारक व ताला को रब भी नहीं मानता है। वो कैसे, आप देखिए, आपके सामने सारे मनाजिर है, मैं क्या बयान करूं। अल्लाह ताला ने माँ के पेट में बच्चे की परवरिश की है, आंखें अल्लाह ने बनाई, हाथ सही सालिम अल्लाह ने बनाया, और जो है अच्छा खासा जिस्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया। सारी चीजों को अल्लाह तबारक व ताला ने रहमे मादर के अंदर बनाया, और एक वक्त तक अल्लाह तबारक व ताला ने माँ के पेट में परवरिश की, और जैसे ही बच्चा दुनिया में आंखें खोला, माँ के पेट से बाहर निकला, बोलो क्या कहा जाता है? अजमेर वाले ने दिया है, कछौछे वाले ने दिया है, बदायूं वाले ने दिया है, और जो है गुलबर्गा वाले ने दिया है, न जाने किन किन लोगों ने दिया है, बताइए। अब आप गौर कीजिए कि जो है कुफार, जो है कुफार मक्का, और इसी तरह से फिरौन के वाक़े से और अबू जहल के वाक़े से पता ये चलता है कि वो अल्लाह को रब मानते थे, लेकिन आज का मुसलमान तो अल्लाह को भी रब नहीं मानता है। बताइए, बताइए, इस मामलात में वो हमसे अच्छा नजर आ रहा है, और हमसे बेहतर अकीदा उसका समझ में आ रहा है। अगर मुआजना किया जाए कि हम कलमा पढ़ने के बाद
अल्लाह को अपना रब तो कहते हैं लेकिन जुबानी तौर पर अल्लाह ताला की इबादत तो करते हैं, सजदा करते हैं जो है, लेकिन फिर भी जब मामलात आ जाएं तो हम कहते हैं कि फला ने दिया है, फला ने अता किया है। ये कितनी बड़ी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक की हक तलफी की जा रही है, बताओ ये बर्दाश्त के काबिल है नहीं है ईमान वालों। अब आइए, अगर इतनी बात समझ में आई तो दूसरी जो है तौहीद की किस्म, तौहीद उलूहियत। उलूहियत का मतलब अल्लाह ताला ही को जो है सजदा किया जाए, अल्लाह ही के लिए इबादात को अंजाम दिया जाए, अल्लाह ही को नफा व नुकसान देने वाला तस्लीम किया जाए, अल्लाह ताला ही को तमाम इख्तियारात हैं नफा व नुकसान के ये तस्लीम किया जाए। ये है, इसके दायरे तार के अंदर सारी चीजें आ जाती हैं। लेकिन आज मामलात हमारे भी इसके बरक्स नजर आ रहे हैं, इस हुकूक में भी अल्लाह के हुकूक के साथ जो है खिलवाड़ किया जा रहा। बताओ इबादत कहा किसे जाता है, इबादत कहते किसे हैं? अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इबादत की तारीफ बतलाई है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीजों को करने का हुक्म दिया है, यानी जिन चीजों को करने का हुक्म दिया है उसको बेआइनी ही वैसे ही किया जाना चाहिए, इसी का नाम इबादत है। और वो कैसे, यानी वो कैसे बतलाया गया कि जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। पता ये चला कि हम इबादत वैसे ही करें जैसे अल्लाह को मतलूब है और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इबादत का तरीक़ेकार बतलाया है। अगर इसके अलावा हम करेंगे तो बताइए सही है नहीं है? वो कैसे, मान लीजिए नमाज 5 वक्त की फर्ज है, इबादत है, अच्छा अमल है, लेकिन अगर हम 6 वक्त की पढ़े तो, हाँ 6 वक्त की अगर पढ़े तो ये क्या है, सही है? अरे भाई सही क्यों नहीं, आप बोलोगे कि ये भी तो मौलवी साहब इबादत ही है, कहाँ गलत है, आप भी कह सकते हैं ना। लेकिन मामला ये है कि जो अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें बतलाया उतना ही करना है, घर 6 नमाज है लेकिन 5 ही हम 6 नहीं कर सकते हैं। अब आप देखिए क्या नाम है, आदमी कहता है नमाज ही तो है जो है 20 रकात जो है हम ये पढ़ेंगे, जो है 30 रकात नवाफिल पढ़ेंगे, 50 रकात ये पढ़ेंगे, है ना, ये क्या है, ये क्या है? यानी जो चीजें सुन्नतों से साबित ना हो, जो चीजें हदीसों से वजह साबित ना हो, अगर हम वो करें तो सब के सब बेकार हैं, मतलब नहीं है। यानी हमको सारी चीजें बतला दी गई हैं, वही हमें करना है, इसी का नाम इबादत है। अब आइए, इबादत का जो उलूहियत, अल्लाह ही को इलाह माना जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए, अल्लाह तबारक व तआला की जो है इबादत में किसी को किसी तरह का साजी व शरीक ना ठहराया जाए। कुरान करीम हम पढ़ते हैं, आइए देखते हैं अल्लाह ने बयान फरमाया, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَا وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ। आप कह दिए कि मेरी नमाज, मेरे रोजे, मेरी इबादतें, मेरी कुर्बानियां, मेरे सारे के सारे इबादत लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, परवरदिगार के लिए। अब बताइए जब हमारी सारी इबादतें अल्लाह के लिए, एक मुसलमान का मामला ये होना चाहिए, लेकिन मुसलमान इबादतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़ करके नजरों नियाज गैर के लिए करता है और इसी तरह से इबादतें किसी और की अंजाम देने लगता है, तो बताइए अल्लाह के हुकूक के साथ खिलवाड़ नहीं है तो क्या है? ईमान वालों जरा गौर कर लेना, आज मामला जरा हम और आप सोच ले और देख ले तो
हमें समझ में आने लगेगा और नफा और नुकसान का इख्तियार अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़ करके गैरों को दिया जाता है। अगर इन उसूलों पर अमल देखा जाए और गौर किया जाए तो अल्लाह के हुकूक के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ईमान वालों, आइए जब हम कुरान पढ़ते हैं तो सूरतुल फातिहा हमें हर नमाज में पढ़नी है, यानी बिला सूरे फातिहा के हमारी कोई नमाज नहीं हो सकती है। चाहे इमाम हो, चाहे मुनफरिद हो, चाहे जमात के साथ पढ़ रहा हो, चाहे तन्हा पढ़ रहा हो, हमारी नमाज बिला सूरे फातिहा पढ़े हुए ईमान वालों नहीं हो सकती। ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान और फरमान है। ईमान वालों, आइए हम उसी नमाज में पढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं, यानी तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। बताइए कितना बड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का, तौहीद खालिस का, अल्लाह के हुकूक को बयान किया जा रहा है, लेकिन फिर भी ईमान वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन की उलूहियत के साथ खिलवाड़ कर रहा है। वो कैसे खिलवाड़ कर रहा है? नफा व नुकसान का इख्तियार देने वाला इंसान जो है दुनिया में लोगों को तस्लीम करता है, अल्लाह को छोड़ करके गैरों को तस्लीम करता है, यहां तक कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग नफा व नुकसान का मालिक समझते हैं। यह अकीदा है लोगों का, यह अकीदा है, और यही अकीदे की तो तोड़ बतलाई गई है कि ये गलत है कि कुल्ला अम्लिकु लिनफ्सी नफ़अ वला ज़र्रा इल्ला मा शा अल्लाह वलो कुंतु अअलमु अल-ग़ैब लस्तक्सरतु मिनल ख़ैर वमा मस्सनी सू। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि मेरे हबीब, आप कह दीजिए कि मैं नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं। अगर मैं नफा व नुकसान का इख्तियारात रखने वाला होता तो हमारी जिंदगी में कोई परेशानी नहीं आती, अल्लाह मैं सारी भलाइयों को इकट्ठा कर लेता। बताइए कुरान बयान फरमा रहा है। इतना ही नहीं बल्कि कुरान करीम पढ़ोगे तो आपको पता ये चलेगा कि कुल्ला अम्लिकु नफ्सी नफ़अ वला ज़र्रा। इसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे बहुत सारी जगहों पर बयान किया कि अल्लाह ही है जो नफा व नुकसान का इख्तियारात रखने वाला है और उसके अलावा कोई और नहीं है। तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफा व नुकसान के इख्तियारात रखने वाले नहीं, तो बताइए दुनिया का कोई भी अदना इंसान जिसे अल्लाह के साथ शरीक किया जाए वो नफा व नुकसान का इख्तियारात रखने वाला नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता। ये बात गलत है ईमान वालों। और आप देखिए कि अगर अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफा व नुकसान के इख्तियारात रखने वाले होते, जैसा कि लोग कहते हैं कि वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर, वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर, अरे उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर। बताइए अगर ऐसा होता तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों और काफिरों के दरमियान जो पहली जंग हुई है उस जंग का नाम क्या है जानते हैं? जंग का नाम क्या है? जंगे जमल। क्या? जंगे बद्र। क्या है? जंगे बद्र। मुसलमानों की तादाद 313 और बिलमुकाबिल गैरों की हजारों का लश्कर था। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान थे, हैरान थे कि अब क्या होगा, इल्ला
माजरा बड़ा पुरखतर है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर नफा और नुकसान के इख्तियारात रखने वाले हैं तो जरा इस वाक़े पर गौर कीजिएगा कि अल्लाह के नबी परेशान हैं, क़िबला रुख होकर के खड़े हो गए हैं और मुसलसल ये दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा अंजिसनी मा वअतनी, अल्लाहुम्मा आती मा वअतनी, अल्लाहुम्मा इन तहलिक हाज़िहि अल-इसाबत मिन अहलि अल-इस्लाम ला तुअबदु फिल अर्ज। मफ़हूम ये है, अल्लाह तूने जो वादा किया है हम मुसलमानों से, अल्लाह अपने वादे को पूरा फरमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी मदद फरमा। ऐ अल्लाह, अगर ये मुसलमानों की मुट्ठी भर जमात आज मारी गई तो सुन ले, ला तुअबदु फिल अर्ज, आज के बाद इस रूए जमीन पर कोई तेरी इबादत करने वाला नहीं रहेगा। चुनांचे मदनी ताजदार इतना परेशान, इतना हैरान है, मुसलसल दुआएं कर रहे हैं, अल्लाह अकबर। हजरत जो है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु आते हैं और देखते हैं कि मोहम्मद करीम के कंधे मुबारक से चादर जमीन पर गिर गई है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला रुख होकर के दुआ कर रहे हैं और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु आपकी चादर जमीन से उठा करके आपके कंधे पर रख करके मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिस्म अतहर से चिमट जाते हैं और कहते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप परेशान ना हो, आप हैरान ना हो, अल्लाह आपकी फरियाद को रायदा नहीं करेगा, अल्लाह आपकी दुआओं को रायदा नहीं करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी मदद फरमाएगा। तो कुरान में अल्लाह ने आयतों आयत का नुज़ूल किया और अल्लाह ने प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की दुआ को सुन लिया। आयत करीमा यह है, إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजार फरिश्तों के जरिए परवरदिगार ने मुसलमानों की मदद फरमाई और जंगे बदर मुसलमान जीत गए, काफिर शिकस्त खा गई। ईमान वालों, अल्लाह वालों, अब आपको मैं बतलाना चाहता हूँ कि अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफा और नुकसान रखने वाले थे तो अल्लाह के नबी इतने परेशान क्यों थे? ईमान वालों, रख लो कि अल्लाह के अलावा इस कायनात में कोई नहीं है जो आपकी बिगड़ी बना सकता हो, जो आपकी परेशानियों से आपको नजात दे सकता हो, वही अल्लाह है। अल्लाहु अकबर। आइए जरा देख लीजिए वाकई आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने नबुव्वत से सरफराज फरमाया तो कहा, वअंजिरा शीरतकल अक़रबीन, ऐ मेरे हबीब आप अपने करीबियों को डराइए। चुनांचे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को कहा, कुरैश के लोगों को इकट्ठा किया और खिताब करते हुए कहा, या काबा बिन लुई अल्किदु अनफुसकुम मिनन नार, या सफी अब्दुल मुत्तलिब अल्किदु अनफुसकुम मिनन नार। एक के बाद एक अपने अकरबा को, अपने अज्जा को, अपने रिश्तेदारों को मोहम्मद रसूलुल्लाह ने खिताब किया कि है काब इब्न लुई, अपने आप को जहन्नम के अजाब से बचा लो, ऐसे भी आप अब्दुल मुत्तलिब अपने आप को जो जहन्नम के अजाब से बचा लो, मैं तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन के गिरफ्त से जहन्नम के अजाब से नहीं बचा सकता। अब बताइए ईमान वालों, अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह इख्तियारात रखने वाले नफा नुकसान के मालिक हैं तो बताइए प्यारे नबी को ये कहने की जरूरत है क्या थी? ईमान वालों, आइए आइए इसी से एक वाकया और आपके सामने रखना चाहता हूँ। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादियां जो है उनमें सबसे छोटी साहबजादी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत फातिमा जो आपके लखते जिगर मोरे नजर है, आप बड़ी मोहब्बतें किया करते थे फातिमा से। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी ने अपनी बेटी फातिमा जहरा से कहा, या फातिमा बिन्त मोहम्मद सलीनी मिन माली इन्नी ला उग्नी अन्क मिन अल्लाह शैया। ऐ मेरी बेटी फातिमा,
तुम दुनिया में मेरे माल से जो मांगना चाहो तुम मेरे माल से ले लो। इन्नी लाबुगुनियां की मिनल्लाह शैया, कल कयामत के दिन मैं अल्लाह के गिरफ्त से, अल्लाह के पकड़ से नहीं बचा सकता, नहीं बचा सकता। बताइए बताइए क्या है ईमान वालों, उलूहियत के साथ खिलवाड़ मत करो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक है, उसके हुकूक को मुकम्मल अदा करो, वरना अगर खिलाफ फर्जी करोगे तो याद कर लो सिवाय जहन्नम के कोई और रास्ता नहीं है। आइए मामला ये है, हम सब अहले तौहीद हैं और तौहीद ये जो है इस्लाम में दाखिल होने की जो सबसे बुनियादी चीज है, अगर तौहीद जिंदगी में ना हो तो सारी चीजें बेकार है। अल्लाहु अकबर। तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, ये बंदा दुआलम से खफा मेरे लिए है। यानी ये तौहीद इतना बड़ा जरिया ईमान वालों, जो हमारे लिए जहन्नम से नजात का जरिया है, जहन्नम से नजात का जरिया है। तो तौहीद उलूहियत अल्लाह ही को इलाह माना जाए, नफा और नुकसान का इख्तियारात वह जो है रखने वाला तस्लीम किया जाए, सारी इबादतें उसी के लिए। वमा उमिरू इल्ला लियाबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा व युकीमुस्सलात व युतु ज़कात। अल्लाह ताला ने बयान किया कि हुक्म दिया गया कि इबादतें उसी के लिए खालिस तौर पर अंजाम दी जाए, किसी और के लिए नहीं। अगर जरा सा भी कमी हुआ तो समझिए आप मोमिन नहीं है, आप मुसलमान नहीं है, आप तौहीद वाले नहीं है, आप मुशरिक है। और शिर्क करने वाले का अंजाम इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम व मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रम अलैहिल जन्ना कि मुशरिक का ठिकाना जन्नत नहीं बल्कि जहन्नम बना दिया गया है। इसीलिए अल्लाह का हक है कि उसके उलूहियत के साथ कभी भी खिलवाड़ ना किया जाए। अब देखिए हमारे जवान हैं, इनका अकीदा कितना खराब है। और देखिए आदमी हंसी और मजाक में हम जैसे इंसानों के पास आता, अल्हम्दुलिल्लाह हमने लोगों का अकीदा तो इन तमाम मामलात में अच्छा है, लेकिन हमारे जवानों का मामला बड़ा अलग और थलग दिख रहा है, क्योंकि तौहीद के साथ ये बड़ा खिलवाड़ कर रहा है, बहुत खिलवाड़ कर रहा है। ये अल्लाह के अलावा गैरों की कसम खाता है, अल्लाह के अलावा गैरों की कसम खाता है। जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन हलफा बिगैरिल्लाहि फकद अशरक, कि जिसने अल्लाह के अलावा की कसम खाई उसने क्या किया, शिर्क किया। और ये शिर्क जो है हमारे लिए जेब नहीं देता है, ये हमारी दुनिया और आखिरत दोनों को बर्बाद कर देने वाला है। अब आइए अल्लाह को जो गैरों अल्लाह को छोड़कर जो गैरों को नफा व नुकसान का और उनकी बातों का भरोसा करते हैं, जानते हैं बहुत बड़ा नुकसान है, बहुत बड़ा नुकसान है। जानते हो हाजी साहब है, 10-10 हज किया हुआ है, कितना, एक नहीं दो ने, अब तो बाउंड लग गया ना कोरोना से, कोरोना के बाद, वरना देखिए जैसे मूड में आता सब उमरे के लिए निकल जाया करते, न जाने दौलतमंद कितना उमरा किए होंगे। तो 10-10 हज हाजी साहब किए हुए हैं, हजन अम्मा ने कहा कि जाओ जरा, अब यहाँ की पता नहीं कौन सी मार्केट है, कि जाओ मार्केट से जाओ और कुछ भाजी उजी ले आओ जो है सब्जी वगैरह, और जो है शाम को बनाना है उसे। चुनांचे हाजी साहब गए, माशाल्लाह सफेद पोशाक है, कुर्ता पैजामा है, टोपी भी है बुढ़ापे में। अब जा रहे थे रास्ते में और रास्ते में बिल्ली गुजर गई, अब वहीं से वापस चले आए। घर में पहुंचे, हज्जन अम्मा ने पूछा कि बताओ क्या हुआ असल जी। अरे बेगम साहबा, उनकी अम्मा सुनो, असल में जा रहा था ना तो वो जो है रास्ते में बिल्ली गुजर गई, उसने रास्ता काट दिया, उसने रास्ता काट दिया, इसलिए मैं गया नहीं, कि मेरा जाना ही गलत हो जाता इसलिए मैं वापस चला आया। बताओ कि जब आदमी मुशरिक होता ना मुशरिक, तो कुत्ते और बिल्ली से भी ऐसे डरता है,
और जब आदमी मुवहिद होता है, अहले तौहीद होता है, तो बड़े से बड़े तौहीद के सामने सारे के सारे लोग फेल हैं, हुकूमत और हुक्मरान के सारे सिस्टम भी फेल हो जाते हैं। वो जवान जो बादशाह के सामने असहाबे कहफ का वाकया कि जब उनकी इबादतों का चर्चा हुआ कि वो अल्लाह को अपना रब मानने लगे और उनके माबूदों को छोड़ दिया, तो बादशाह ने अपने दरबार में तलब किया कि बताओ क्या है। चुनांचे उन जवानों ने बादशाह के सामने, हुक्मरान के सामने, पूरी कौम अल्लाह को छोड़ करके गैर की परस्तिश कर रही है, लेकिन अलल ऐलान अल्लाह की तौहीद का क्या किया, इकरार किया। ईमान वालों, तो तौहीद तो वो है जान भी चली जाए, तौहीद तो वो है सारी चीजें भी कुर्बान हो जाए, लेकिन फिर भी इंसान सब कुछ गंवाने के लिए तैयार है, लेकिन तौहीद के साथ खिलवाड़ नहीं है। अब आप देखिए, आप जरा गौर कीजिएगा कि जो लोग के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जिसने भी किसी काहिन को या ऐसे किसी बाबा को अपना पोथा पत्री दिखाया, क्या है अल्लाह पे यकीन नहीं है ना, उसकी उलूहियत पे तुम्हें जो है भरोसा नहीं है ना, तो जिसने भी दिखाया उसके अमाल लकारत हो गए, चाहे मजाक ही में क्यों ना हो। लोग कहते हैं मैंने मजाक में ऐसा किया था, नहीं, ये भी नहीं सही है, ये भी अल्लाह की उलूहियत के साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है। किसी ज्योतिषी से, किसी बाबा से अपने जिंदगी के बारे में पूछा जाए, उसे खुद ही नहीं पता है। अब अगर ना समझ में आए तो आज के एतबार से मैं समझा देता हूं। 2020 वर्ल्ड कप हुआ ना गया वर्ल्ड कप, देखो सब जानते हैं माशाल्लाह, 20 वर्ल्ड कप गया ना, जब इंडिया पहुंची कहा कि अब जो है फाइनल में पहुंच जाएगी, है ना, फाइनल में पहुंच जाएगी, वर्ल्ड कप जीत के लाएगी, अभी जीती नहीं अभी गई नहीं, फाइनल ही में बाहर हो गई, सेमी से ही वापस चली आई। उससे पहले 11-11 टेलीविजन आपने देखा होगा, मोबाइल देखा होगा, 11-11 बड़े बड़े इंडिया के ज्योतिषीकारों ने क्या किया मालूम है, सबने कहा कि आप तो शनि चढ़ी हुई है, इस बार तो इंडिया ही जीतेगा। वो भी बयान कर रहा, शनि जो है चढ़ी हुई है, इंडिया जीतेगा, 20 वर्ल्ड कप जीतेगा। चलो खुदा ना खास्ता अगर जीत गया होता तो पाखंड तो आसमान पर होता, और कितने यही जो है मैचों के देखने वाले हमारे जवान जो है उनकी बातों पर भरोसा कर लेते, अगर बन गया होता तो भरोसा कर लेते, क्योंकि ये इनका जज्बा इतना है उस ताल्लुक से, मैच और क्रिकेट के ताल्लुक से, कि अपनी जान तक भी देने को गवारा कर लेते हैं। अल्लाहु अकबर। तो बैठक उनकी बातों पर आ जाते, जब 11-11 ने पेश किया था जीतेगा वर्ल्ड कप और खूब नगारा बजाए कि मामला हमारा हल है, लेकिन जैसे हारे सारे बाबा फेल हो गए। बताओ कितने बड़े ये लोग हैं जो दुनिया को धोखे में डाले। ऐसे धोखेबाजों के साथ भी जो है, क्यों ये चीटिंग है, 420 है, वो जीता नहीं उसको जीतता है जो परवाना दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। ऐसे ही कोई एक आदमी था जो है, नेता लोग होते हैं ना जो गैर, वो जीतने से पहले, इलेक्शन से पहले कुछ ऐसे होते हैं, अपने बाबाओं से कहते हैं मैं क्या होगा, बताता है जीतेगा, जो भी आएगा ये जीतेगा, क्योंकि फितरत का तकाजा है कि आदमी जब अपनी मनमाली सुनता तो खुश होता है, बता देता जीतेगा, जीता तो ठीक है। तो एक ने जो है कहा, जीत का परवाना दे दिया था, और जब इलेक्शन हुआ, काउंटिंग हुई, हार में आया, वापस तो गया बाबा को सीधे मारने, पैसा भी दिया था, बोले थे जीतूंगा तो जीते ही। बहरकैफ अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत, अल्लाह की उलूहियत के साथ ईमान वालों खिलवाड़ ना करो। और जब आदमी मुशरिक होता है ना, दर दर की ठोकरें खाता है। तौहीद में हमारे लिए फायदा है, अरे हम अल्लाह की बंदगी करें या ना करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन को रब माने या ना माने, इलाह माने या ना माने, हमारे ना मानने से कुछ होने वाला नहीं। अगर हम माने भी तो उसकी अजमत और किब्रियाई में कोई ज्यादती होने वाली नहीं, फायदा हमारा है। जैसे
एक माँ बाप चाहते हैं कि हमारी औलाद दुनिया में सुकून और इत्मीनान की जिंदगी जिए, ये हर माँ बाप की दिली ख्वाहिश है। कितना भी माँ बाप कैसे हो, चोर भी चाहता हमारा हमारी औलाद अच्छी हो, शराबी भी चाहता हमारी औलाद अच्छी हो, तो माँ बाप अपने जिंदगी का आखिरी दम भी औलाद के लिए कुर्बान करते हैं कि हमारे बेटे को हमारी औलाद को परेशानी ना हो। तो अल्लाह तबारक व तआला यही चाहता है कि हमारे बंदे एक दर के हो जाओ, एक दर के हो जाओ, वरना दुनिया के लोग तुम्हारे ईमान को नहीं, सिर्फ तुम्हारे ईमान ही को नहीं, दौलत को, तुम्हारे जो है सारे के सारी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देंगे। और देखिए जब आदमी होता है ना मुशरिक तो कैसा बर्बाद होता है, ईमान अकीदा तो गया, अल्लाह के हक की हुकूक तल्फी हुई वो अलग चीज है, अल्लाह का कुछ बिगड़ने वाला नहीं, लेकिन हमारा क्या क्या, हमारा अकीदा गया और हमारी दौलत गई, नहीं समझ में आई, नहीं समझ में आई। मौली साहब हमारे घर में अब तो माशाल्लाह हम लोग अहले तौहीद हैं, अहले अब क्या कहूं मैं भाई, किसी को बुरा ना लगे, अहले हदीसों की यहां तो कम है, वरना आप जरा सा दूसरे कैटेगरी में जाओगे तो पांच पांच तावीज यहां मिलेगा, कमर में मिलेगा, यहां मिलेगा, छल्ला कड़ा यहां मिलेगा, लगे ही का नहीं कि ये महाराष्ट्रियन है कि मुसलमान है, दोनों में कोई फर्क नजर नहीं आएगा। और आज यही हाल हमारे जवानों में है जो हमारे घरों के हैं, अल्लाह अकबर। तो बैर कैफ जो है दौलत कैसे जाती है, बाबा ने कह दिया, किसी मुजावर ने या किसी ऐसे मौलवी ने कह दिया, हमारे यहां तो बड़ा सादगी है, बड़ी हम मुकल्लफ हैं शरीयत के, कुछ और बयान नहीं कर सकते, अगर जरा भी बयान करेंगे तो हमारे लोग हक की बात भी सुनना गवारा नहीं करते, मुल साहब पे जो है उल्टे ही गिरफ्त कर देंगे। तो बैर कैफ उनके यहां सब जायज है। अब दुआ करना शुरू कर दिया, बहुत वाकया है भाई, बहुत एकदम सच्चा वाकया, ये अखबारों का नहीं है बल्कि एकदम सही वाकया है जिंदगी के मामलात का, कि घर में क्या हो रहा था, मुसीबत परेशानी आ रही थी भाई, बुखार सर्दी जुकाम और क्या नाम है, या तकलीफ किसको नहीं होती है भाई, सबको होती है, और ये तो जिंदगी में तकदीर का हिस्सा है ना। जब हम ईमान लाए मुसलमान हुए तो ये भी है ना कि कुल आमना बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही वल कद्र खैरिही व शर्रिही, कद्र खैरिही व शर्रिही तो है कि तकदीर के भले और बुरे होने पर भी हमारा ईमान और अकीदा होना चाहिए। अगर इसमें अगर जरा सा खोट हुआ तो हम ईमान वाले नहीं, हम मुसलमान नहीं हो सकते ईमान वाले। तो बैर कैफ था परेशानी तो कुछ और था मामला, अब गए, अब जानते हो औरत पे जो हावी हो जाए वो समझो सबसे बड़ा सिकंदर है। हाजी साहब मौली साहब सबकी पगड़ियां उसी औरतों से उछल जाती हैं और सब उसी के सामने सिलेंडर है भाई, है ना, वो जो कह दे मामला सब बन जाएगा। अब जो है क्या नाम है, दुआ शुरू हुआ, कहा क्या है, कहा कि एक दिन जो है एक तावीज बनाओ, दूसरे दिन दूसरी तावीज बनाओ, और वो जो ना घर का वो आंगन का वो ऊपर का उसमें लटकाओ, कहा कभी कुंडी में लटकाओ कभी उसमें लटकाओ, चलिए आप कल भी आएंगे परसों आएंगे, कीला ठोकेंगे घर में ताकि जो है क्या नाम है शैतान आए ना। अब वो कीला ठोकते ठोकाते तावीज देते दिलाते मामला क्या हो रहा है पता है, सोना, अब ये भी नहीं पता है कि ये कहां का है। अब हमारे बारे में तो आपको पता ही होगा मैं कहां से कहां का हूं, अगर कुछ करूं तो मुझे पकड़ ले जाओगे, लेकिन उस पूजा उस बाबा के बारे में ये भी नहीं पता है कहां का रहने वाला। चुनांचे करते कराते जो है यकीन और एतमाद में लेते हुए ये गहना ये जेवर और जितना सब था 2-4 लाख 10 लाख पूजी सब उठा के लेके जब चला गया, तब बाद में होश में आया, हो फलाने के अब्बू वो तो बहुत बड़ा जो है मक्कार था लेके चला गया, आप भूल रहे हैं कहां पाओगे उस पाखंड को, कहां पाओगे। देखिए कितना बड़ा नुकसान है, ईमान वालों अकीदा गया, दौलत गई, घर की इज्जत और आबरू लूटी, अल्लाह को छोड़ने का नतीजा इसी दुनिया में यही दिखाई पड़ रहा है। बाकी आखिरत में जो होगा वो तो अलग ही है, उसकी सजाएं उसका तो कोई सानी ही नहीं। ईमान वालों इसीलिए अल्लाह को ही माना जाए, तस्लीम किया जाए, नफा नुकसान देने वाला, परेशानियां मुसीबतें हैं सब कुछ वही टालने वाला, उसके अलावा बोलो कोई और नहीं हो सकता, अगर करेंगे तो गलत है।
उसके बाद आई ये तीसरी चीज, अल्लाह के हक के साथ खिलवाड़ ना किया जाए। क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात। क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात। अल्लाह ताला ने जो अपने लिए नाम बतलाए हैं, अल्लाह को उन्हीं नामों के साथ पुकारा जाए। क्या है? अल्लाह के नाम रहमान है, रहीम है, सत्तार है, गफ्फार है, रज़ाक है, 99 नाम है सिफाती, उन नामों के साथ अल्लाह को पुकारा जाए। लेकिन अब तो माशाल्लाह हम अंग्रेजी ज्यादा पढ़े हैं, है ना, कि जो है मामलात ये है कि हम जुबानों के साथ अल्लाह के इन सिफाती नामों के साथ भी खिलवाड़ कर रहे हैं। अकीदा बड़ा बारीक होता है, और अकीदे में खोट हो तो मुसलमान नहीं हो सकते ईमान वाले। इसीलिए मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, मक्के वालों ने क्या किया? मक्के वालों ने आपको अमानतदार कहा, आपने आपको सादिक कहा, लेकिन जैसे ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है एक अल्लाह की बात कही, वैसे ही पूरा मक्का बोलो आपके खिलाफ हो गया। आज यही मामला हमारे यहां भी है। आज दुनिया को हमारे मकान से, हमारे दुकान से, हमारे तिजारत से कोई लफड़ा नहीं है, कोई मामला नहीं है। मामला कहां है? तेरे रकीबों ने रपट लिखवाई है, रकीबों ने रपट लिखवाई है, जा जा के थाने में, रकीबों ने रपट लिखवाई है, जा जा के थाने में। अरे कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में। मामला तो तौहीद का है। अभी आप जाओ, शामिल हो जाओ, आपको लोग एजाज देंगे, आपको लोग अपना करीबी बनाएंगे, अल्लाह की तौहीद के साथ खिलवाड़ करो, देखो क्या होता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात के साथ कभी भी खिलवाड़ ना किया जाए, तौहीद खालिस अपनाया जाए। तो मैं ये कह रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की अस्मा व सिफात जो है, जैसे अल्लाह ने बयान किया वैसे ही किया जाए, ये इसके हुकूक हैं। अगर इसके खिलाफ करेंगे तो हक तलफी होगी। जैसे हमारे यहां मसलन, आप सुन ले इस बात को, उसके बाद मैं बात को खत्म करता हूं, कि अंग्रेजी में जब नाम बदलता है या आप अंग्रेजी जुबान बोलते हैं, तो हमारा नाम मान लीजिए अब्दुल्ला है या अब्दुर्रहमान है, या आपका नाम साद है, सईद है, तो जब अंग्रेजी में बोलते हैं व्हाट इज योर नेम, तो क्या कहा जाता है? माय नेम इज, बोलो माय नेम इज अब्दुल्ला, है ना, यही कहा जाता है। जुबान बदला, नाम वही रहा। ग्रामर पढ़ते हैं ना, अंग्रेजी का ग्रामर पढ़ते हैं आप, नाउन कभी भी नहीं बदलता है। क्या है ये? उसलूब देखिए, उसलूब देखिए, नाउन कभी नहीं बदलता है, इस्म जो है वो इस्म ही रहेगा। मान लीजिए आप कितने भी बड़े अंग्रेज हो जाएं, तो पवार बस्ती को तर्जुमे में नहीं बताया जाएगा। क्या बताया जाएगा? पवार बस्ती। व्हाट इज योर नेटिव प्लेस, तो क्या बताएंगे? पवार बस्ती, है ना, तो पवार बस्ती का तर्जुमा। अब बताइए मराठी में भी हो, गुजराती में हो, मलयालम में हो, या दुनिया की दिगर और जुबानों में, हिंदी में हो, तो जुबान के बदलने से जब जगह का नाम आपका नाम नहीं बदल सकता है, तो बताइए अल्लाह का नाम बदला जा सकता है? हाँ, बदला जा सकता है? नहीं बदला जा सकता है। एक अदना से इंसान का नाम, एक अदना सी जगह का नाम जब नहीं बदला जा सकता है, यानी जुबानों के बदलने से नाम नहीं तब्दील किया जा सकता है, तो बताओ अहले ईमान, ऐ मुसलमानों, हम कौन होते हैं कि अल्लाह ने जिन नामों को बतलाया है उसको छोड़ करके हम नाम को पुकारें, कहें कि गॉड। अब अंग्रेजी ज्यादा पढ़ाए, गॉड है सही, बताओ ये है सिफाती नाम में से? गॉड हुआ, ईश्वर हुआ, भगवान हुआ, जो भी हो, ये कहना सही है नहीं सही है? आप भले ही फेंक ले लंबी लंबी, ये हमारी जुबान है, चल जाए, कोई मसला नहीं, लेकिन अकीदतन जो है ये सही नहीं है। अल्लाह ने बयान फरमाया وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ।
अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम हैं, अल्लाह को उन्हीं नामों के साथ पुकारा जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन को उन्हीं नामों के साथ पुकारा जाए। ईमान वालों, फदउहु बिहा वदरुल्लदीना युल्हिदून फी अस्माईही, उसके नामों के अलावा कोई और नाम से ना पुकारा जाए, ये इल्हाद होगा, ये शिर्क के दायरे में जाएगा। इसीलिए ईमान वालों, इन बातों पर जरा गौर कर लो। तो ये है वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा अल्लाह को उन्हीं नामों के साथ पुकारा जाए जिन नामों को अल्लाह ने बतलाया है, उसके अलावा हम कुछ और ना कहें अपनी तरफ से। अल्लाह ने बयान फरमाया लैस कमिथलिही शयउन वहुवा समीउल बसीर, और कुरान में आया एक सूरा ही है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। ये सब तौहीद खालिस है, और तौहीद खालिस ही अल्लाह के हुकूक की सही अदायगी का नाम है, और सारी चीजें हैं। हाँ, जो है बहुत सारे हुकूक हैं, अगर बयान करें तो वक्त कम पड़ जाएगा। अब हमको यहीं तक इजाजत है, वक्त खत्म हो चुका। अब मैं चंद दुआया कलमात के साथ आपसे रुखसत होता हूँ। परवरदिगार आलम, हमने जो कहा है, अल्लाह अगर हमारे कहने में कोई कमी कोताही है, अल्लाह हमारी कमियों को माफ फरमा दे। अरब अल्लाह, हमने जो सुना है, अल्लाह तबारक व तआला हमें सुनने के साथ सही बातों पर अमल करने की पूरी तौफीक अता फरमाया। अरब परवरदिगार आलम, जो तेरे दीन के खातिर कुर्बानियां दे रहे हैं, माली हो, बदनी हो, या जिस भी तरह के हो, अल्लाह हम सब की कुर्बानियों को तो कबूल फरमा ले। अरब अल्लाह रब्बुल आलमीन, जो इस मजलिस में शरीक हैं, अल्लाह हमारी इसी हाजिरी को जरिए नजात बना दे। अरब ऐ परवरदिगार आलम, हम में से जो बीमार हैं, अल्लाह तूने शिफाए कामिला आजला अता फरमाया। अरब अल्लाह, हम में से जो मकरूज हैं, अल्लाह उन्हें कर्ज की अदायगी की तौफीक अता फरमाया। अरब अल्लाह, हम में से जो परेशान हाल हैं, अल्लाह रोजी के मामलात में, बेटियों के रिश्तों के मामलात में, अल्लाह हर मुसलमान बंदे की हर जायज़ नाहियों को तो पूरा फरमा दे। अरब ऐ परवरदिगार आलम, हमारे घरों में अमन सुकून अता फरमाया। अरब अल्लाह रब्बुल आलमीन, हमारी बेचैनी को तू चैन में तब्दील कर दे। अरब ऐ परवरदिगार आलम, तो हम मुसलमानों का हामी व नासिर बन जाए। अरब ऐ अल्लाह, ऐ परवरदिगार आलम, हमारे मुल्क में अमन शांति अता फरमाया। अरब ऐ अल्लाह, हम हमारा तुम हाफिज बन जाए। अरब ऐ परवरदिगार आलम, ऐ रब्बुल आलमीन, हमारे आबा व अजदाद जो इस दुनिया से जा चुके हैं, जिनका खात्मा कल में तौहीद पर हुआ है, इलाही तू उनकी कब्रों को नूर से भर दे। अरब ऐ अल्लाह, तूने जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाया। अरब ऐ रब्बुल आलमीन, इतना ही नहीं, जब तक हम इस दुनिया में जिंदा रहें, ईमान इस्लाम पर जिंदा रहें, जब हमारा खात्मा हो कलमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर हो, इतना ही नहीं, रब्बुल आलमीन तूने जो जन्नत बनाई है, ऐ अल्लाह हम तमाम मुहिदीन बंदों को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। आमीन, तकब्बल या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।